बारिश के इस मौसम में कई बीमारियों का खतरा बढ़ रहा है। देश में डेंगू, चांदीपुरा वायरस और मलेरिया के केस बढ़ते दिखाई दे रहे हैं। इस बीच स्वाइन फ्लू के मामलों में भी इजाफा हुआ है। ऐसे में आपको स्वाइन फ्लू के बारे में पता होना चाहिए, खास तौर पर इस बीमारी के कारण, लक्षण और बचाव के बारे में। स्वाइन फ्लू में बुखार, गले में खराश, खांसी, शरीर में दर्द और ठंड लगना जैसी परेशानियां होती हैं। इसके अलावा जिन लोगों को हार्ट, लिवर, किडनी और लंग से संबंधित कुछ पुरानी बीमारी है तो उनको भी स्वाइन फ्लू का रिस्क रहता है। इसके लिए आप भीड़ भाड़ वाले स्थानों से दूर रहें, अपने हाथों को खाना खाने से पहले और बाद में धोएं, आँख, नाक और मुंह को छूने से बचें, बाहर जाते समय सर्जिकल मास्क पहने, फ्लू से बचाव के लिए टीकाकरण जरूर कराएं। साथ ही फ्लू के लक्षण दिखाई देने पर टेस्ट कराएं और डॉक्टर से कंसल्ट करें।